हेलो गाइस। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मौसमी खांसी के बारे में, या बलगम वाली खांसी होती है तो जुकाम होता है साथ में, तो ऐसे कैसे ठीक किया जाए सब कुछ जानने वाले हैं इस वीडियो में। यदि आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। खांसी एक आम समस्या है। यह कई कारणों से हो सकती है, ये जैसे कि वायरल संक्रमण, एलर्जी या पर्यावरणीय कारक। इन सभी से आपको खांसी हो सकती है। खांसी किसी भी प्रकार की हो आप जिससे आपकी दिनचर्या में बाधा डाल सकती है, विशेषकर यह लंबे समय तक बनी रहती है। यदि सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी या बार बार होने वाली खांसी से राहत पाने के लिए आप कुछ घरेलू प्रभाव या घरेलू उपाय भी कर सकते हैं, या आप कोई भी मेडिसिन ले सकते हैं जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। खांसी के प्रकार। सूखी खांसी यदि गले में जलन और खुजली के कारण हो सकती है। बलगम वाली खांसी, इसमें गाढ़ा बलगम निकलता है जो आमतौर पर संक्रमण या फेफड़े की समस्या का संकेत हो सकता है। एलर्जिक खांसी यह धूल, धुएं या किसी विशेष गंध के संपर्क में आने से हो सकती है। या रात में आने वाली खांसी, यह एसिड रिफ्लक्स या अस्थमा से संबंधित हो सकती है। तो खांसी के क्या कारण हैं इसके बारे में जानेंगे। खांसी का सबसे आम कारण एलर्जी या मौसमी बदलाव हो सकता है। ऐसे में खांसी बहती नाक के साथ हो सकती है। इसके अलावा अपच भी खांसी का एक मुख्य कारण हो सकता है। फेफड़ों के रोग जैसे कि अस्थमा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस के कारण भी व्यक्ति को खांसी हो सकती है। खांसी कई बार आपको बहुत परेशान कर सकती है। रात के समय परेशानी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। दूर करने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे बता रहा हूँ, जैसे कि अदरक का काढ़ा। अदरक हमारी सभ्यता का एक अहम हिस्सा है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूजन को कम करके गले को आराम पहुंचाते हैं। तो अदरक को कैसे खाना है। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े को 2 कप पानी में उबाल लें। 1 चुटकी दालचीनी और 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे सेवन करें। नेक्स्ट है शहद। शहद खांसी के लिए एक रामबाण औषधि है। शहद बलगम को कम करने में मदद करता है। शहद में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो गले की सूजन को शांत करके खांसी को काबू करने में मदद करते हैं। याद रखें कि शहद के विषाक्त होने का जोखिम हो सकता है यदि इसे 1 साल की छोटे बच्चे को नहीं देना है। इसे कैसे इस्तेमाल करना है, तो 1 चम्मच शहद को गुनगुने पानी अदरक की चाय में मिलाकर 2 दिन में 2 या 3 बार सेवन करें। नेक्स्ट है हल्दी। हल्दी एक प्राकृतिक ऐसा उपहार है जो औषधि, करक्यूमिन, एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल गुणों से भरपूर होता है जो संक्रमण को कम करने में मदद करता है। इसे कैसे इस्तेमाल करना है, 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चुटकी काली मिर्च मिलाकर सेवन कर सकते हैं। यह रात में होने वाली खांसी के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। नेक्स्ट है मुलेठी। मुलेठी का सेवन गले की खराश, बलगम वाली खांसी को शांत करता है। यह एक आयुर्वेद सर्दियों में ज़्यादातर इस्तेमाल होता है। तो मुलेठी की एक छोटी डंठी को धीरे धीरे चूसें, या आधा चम्मच मुलेठी पाउडर को गुनगुने पानी में मिलाकर आप सेवन कर सकते हैं। नेक्स्ट है अजवाइन और भाप लेना। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल गुण होते हैं जो आपके बलगम को बाहर निकालने में मदद करते हैं। अजवाइन आप चाय में डालकर अपनी खांसी में काफ़ी आराम पा सकते हैं। यदि भाप लेने से श्वास नलिका में जमा बलगम जल्दी निकलता है। स्टीम इन्हेलेशन खांसी वायुमार्ग में कंजेक्शन को बहुत तुरंत साफ करने में बहुत ही मददगार सिद्ध होती है। यह हानिकारक बैक्टीरिया और वायरस को भी मारती है। तो इसे कैसे इस्तेमाल करना है, पानी में अजवाइन डालकर उबालें और उसकी भाप लें। गर्म पानी में नीलगिरी का तेल
डालकर भाप लेने से तुरंत राहत मिलती है। नेक्स्ट है गर्म सूप। गर्म सूप पीने से शरीर को ऊर्जा मिलती है, गर्म गले को आराम मिलता है। गर्मा गर्म सूप खांसी को सुखदायक प्रभाव करता है। नेक्स्ट है हर्बल चाय। तुलसी, दालचीनी, अदरक, काली मिर्च से बनी हर्बल चाय गले को आराम देती है और इससे इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है। एलर्जी से होने वाली खांसी के इलाज में कुछ मेडिसिन जैसे कि सिट्रीजिन, लेवोसिट्रीजिन, आप इसके साथ में मोंटेल्यूकास्ट भी दे सकते हैं। एलेग्रा, क्लोरफेनिरामिन मैलिट या डिफेनहाइड्रामाइन एक एंटीस्टमिक ड्रग होती हैं जो आप मेडिसिन होती हैं जो आप इसे खांसी में दे सकते हैं। ध्यान रहे आपको जो भी मेडिसिन मैं बता रहा हूँ आपको डॉक्टर की सलाह पर ही इसको उपयोग करना है। नेक्स्ट है हर्बल चाय। तुलसी, दालचीनी, अदरक, काली मिर्च से बनी हर्बल चाय गले को आराम देती है और इससे इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है।